गुरुजी लेपन करते हैं तो हमें खांसी बहुत शुरू हो जाती है। वो ठीक है, वही रोग निकलते हैं, कष्ट निकलते हैं। दरबार की प्रक्रिया, किडनी देखो कैसे डैमेज हो रही थी आप लोगों की, लीवर भी डैमेज हो रहा है। अभी दिखाते हैं आपको, सब दिखाते हैं। किडनी निष्क्रिय हो रही थी, पेशाब में रक्त आता था और यूरेटर में पस भर रहा था। और कमर से लेके नीचे तक आप लोगों के कैसे कष्ट आ रहे थे, हड्डियां गल नहीं थी, रीढ़ की हड्डी से लेके नीचे तक देखिए। रीढ़ की हड्डी टेढ़ी हो रही थी, लकवे की स्मृतियां थी, कूल्हे गल गए थे, एमएनडी की स्मृति थी, मोटर नर्व डैमेज हो गया था, बैठकर उठने में कष्ट होना, चलने में टेढ़ापन आ रहा था, पैर शून्य रहते थे, पैर भारी होता था, घुटनों में पस भर रहा था और हड्डी के पास पस भर गया था। ऐसे होता, आंखों में देखो ऐसे गड़बड़ होता जा रहा था सब। जी, आंखों से कम दिखता है। ग्लूकोमा की स्मृति थी, रेटिना में कैंसर की स्मृति थी, पस भर रहा था, मसल्स गल गई थी और आंखों में चुभन जलन होती थी। जी हाँ, ये होता है सब, है ना। अब ये सब चुभान जलन सब खत्म, ये स्मृतियां सब नष्ट हो गई हैं, अब ये खुजली बहुत होती अब नहीं होगी, खत्म हो गई सब, है ना। है। जी खुश खुश गुरुजी को कोटि कोटि प्रणाम। खुश हो बेटा, प्रसन्न रहो, स्वस्थ रहो। ये हेलो, गुरुजी मेरे घुटनों में बहुत दर्द होता है, चलने में दिक्कत होती, उठ नहीं पाते हैं। अभी दिखाया तो, लेकिन अब नहीं है, अभी बताते हैं आपको। अब आप 100% अच्छी हो। कमर अभी में अभी बहुत दर्द होता है। दिखाओ, फिर से दिखाओ। अरे भाई, हाँ देखो, बताया था ना, तुम सास बहू के कष्ट बहुत मिलते जुलते, एक ही जैसे। देख रहे हो, घुटने उठने सब, कमर अमर सब डैमेज हो रही थी, रीढ़ की हड्डी सब डैमेज हो रही थी कमर के पास। और अब देखो कितनी अच्छी हो गई, बताएं। एक कदम पीछे हटो, अब बैठिए, जमीन बैठिए, उठिए। देखो बच्चों की तरह बन गई, बैठिए उठिए, खड़े होइए।